नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो पोको C85 5G का फ़ोन, तो इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अपने फ़ोन में किसी को भी कॉल करके यहाँ पे बात कर रहे हो या आवाज़ आपका जा नहीं रहा या उधर से आवाज़ आ नहीं रहा, कॉल एंड प्रॉब्लम, कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा, इस वीडियो में आपको हम सोल्व करके बताने वाले। लेकिन आपको शुरू से लेके एंड तक वीडियो में बना रहना। तो सबसे पहले आपका जो फ़ोन डाउनलोड होता है उसमें लॉन्ग प्रेस यानी कि दबा के रखना है। तो ये इन्फो का ऑप्शन मिलेगा लेफ्ट साइड पे, इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करते ही आपके सामने ऐसे इंटरफेस, थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कर लीजिए, यहाँ पे देखने को मिलेगा लेफ्ट साइड पे ऑप्शन एक उड़ा वाला, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। ओके का ऑप्शन मिलता है, ओके वाले ऑप्शन पे आपको खाली क्लिक कर देना है। इतना करके लेफ्ट साइड पे स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, डाटा जो है क्लियर डाटा का, इस पर क्लिक करिए। यानी दूसरे नंबर पर ऑप्शन पे क्लिक करके ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। इतना काम करिए, फिर ओके पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, पूरा जो है बैक आ जाइए। किसी को भी कॉल करिए, कॉल करके बात करेंगे, आवाज़ जाएगा भी और आवाज़ आएगा भी। अगर इसके बाद भी नहीं जा रहा है या नहीं आ रहा है तो आपका माइक प्रॉब्लम, कोई नज़दीकी में मोबाइल की दुकान पे अपना फ़ोन ले जाके दिखा सकते हो। तो हमारे वीडियो